हेलो सुन नहीं रहा क्या? डमरू बजाने की कोशिश कर रहा हूँ। हाथी ला जाऊँ मैं? ओ माय गॉड, हाथी ला जा, हाथी ला जा इसे करो। ओ माय गॉड, और हमें पहुँचाने पिछली बार में आपने देखा होगा गाय को बाल बाल में माला गया और अपने माला था, लेकिन ये माला दोस्त है, ये माला दोस्त है। ओके बाय। वीडियो बनाई जा रही है, लाइक से शेयर करो। चलो हमारे हाथी राजा को पटक में बुलाया जाएगा। उनमें से नींद आ रही। अरे पिछली बार सुनने लायक इंसान है क्या? ये तो क्या ये पागल बनाता है? हमें ये पागल बनाते हैं। डंपर को बुला, जेसीबी को बुला और जाना है पागल। सबसे पहले हम नीचे में केट बोलो बाबुआ। ओ ये हमारा पाँच आ चुका है। हमारे पास गाड़ी चला रहा ये उठ गया, उठ चलो हमारी गाड़ी यहाँ पर आई है। इनको टक्कर मार दिया। ओ माय गॉड, बाबू मन तो मन मारे मम्मा। चलो गाड़ी को घुमाया जाए। चलो मेरी गाड़ी, इन गाड़ियों को जाओ आप घर पे छोड़ दो। तुमको जानवरों को छोड़ के आएंगे। चलो चले ये गाड़ी, ये हाथी वाला बैठ को हमारी गाड़ी में। कोई गाड़ी ना, अरे कब
इसकी जान मन में बिठाए नहीं तेरे बाबू एजुकेटर के साथ ये भी खाएंगे ये मजा आएगा और बहुत खाने को मिलेगा चलो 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 जल्दी बैठो वेरी गुड कौन बैठ चुका है